छत के पंखे तो लगभग हर घर में होते हैं और गर्मी के मौसम में इन पंखों का इस्तेमाल भी खूब होता है। हालांकि गर्मियों में फुल स्पीड में चलाने वाले पंखे सर्दी के मौसम में बंद ही रहते हैं। इन पंखों का तो आपने खूब इस्तेमाल किया है, लेकिन क्या आपने कभी ये सोचा है कि आखिर इन भारतीय पंखों में 3 ब्लेड्स ही क्यों होते हैं, जबकि विदेशों या ठंडे देशों में 4 ब्लेड्स वाले सीलिंग फैन का इस्तेमाल किया जाता है। तो आज हम आपको अपनी इस रिपोर्ट में बताने जा रहे हैं कि आखिर इंडिया में 3 और विदेशों में 4 ब्लेड्स वाले सीलिंग फैंस का इस्तेमाल क्यों किया जाता है। तो आप हमारे इस रिपोर्ट को आखिरी तक देखिए ताकि आपको पता चल सके कि इंडियन फैन में 3 और विदेशी फैन में 4 ब्लेड क्यों होते हैं। दरअसल अमेरिका और ठंडे देशों में 4 ब्लेड वाले पंखे एयर कंडीशनर यानी एसी के सप्लीमेंट के रूप में इस्तेमाल किए जाते हैं। इन 4 ब्लेड वाले पंखों का काम एसी की हवा को पूरे कमरे में फैलाना होता है। 4 ब्लेड वाले पंखे 3 ब्लेड वाले पंखों के मुकाबले में धीमे चलते हैं, इसलिए इनकी वजह से ये काम आसान हो जाता है। इसके उलट इंडिया में इस्तेमाल होने वाले पंखों का काम सिर्फ ठंडी हवा लेने के लिए किया जाता है। क्योंकि 3 ब्लेड वाला पंखा हल्का होता है और तेज चलता है, इसलिए इंडिया में 3 ब्लेड वाला पंखा ज्यादा इस्तेमाल होता है। आपको हमारी ये रिपोर्ट कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही ये भी बताएं कि आप किस टॉपिक पर स्टोरी देखना चाहते हैं। अगर वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। ऐसी और जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।